हेलो भाई, राम राम, स्वागत है आज के हमारे एक और नई वीडियो में। तो सब भाइयों में राम राम। तो आज चल रहे हैं अपना ट्रैक्टर लेके अपने कुआ पे। यहाँ पे नहर बंद हो गई है। ट्रैक्टर है टॉप में, एक और अपना ट्रैक्टर है वहाँ पे पेट्रोल पंप है, वहाँ पे रखा है डीजल भरवाने के लिए। मिलते हैं आगे अपने। ले भाई आ गए हैं अपने, ले सीता आ गया अपना शेर। ये अपना फार्म है कटरा। ले इसको लगा दो। रुक जाए, रुक गया। आज इसका पेंट कर दिया, ये बम्पर पेंटिंग है। चलो खोल दे, ट्रैक्टर लेके चलेंगे अंदर। चलो ट्रैक्टर अंदर रखने पर उसके बाद में चलते हैं, ठीक है। ट्रॉली लगाने वो रखी है, ट्रॉली आने वाली वो रखी है ट्रॉली। ये प्यार की करके रखी है। धान कट गई है। देख लो जे क्या गैल है ट्रैक्टर करने की। भाई साहब ये देख लो। ट्रॉली लगवाने प्यार की भरी है। ओए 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 ट्रॉली लगाने कंडी मीटर ले जाने, बाकी बिल्डिंग सुधरवाने। पापा संजना के यहाँ का कलना है। हाँ पापा यहाँ कल रुक जाओ, दोबारा लेना पर पीछे दिलाना। लो जियो अब ढीली हो गई। डर गई। लगा दो। पूरी चार अपन अब चेक करते हैं ट्रैक्टर फोर्थ गियर में मैड कैसे चल पाता है या नहीं, ठीक है। जे लाके अब फोड़ और जे मैड देखो ट्रैक्टर है पूरी रेस। नहीं चढ़ गया।
हो चढ़ गया 4th गियर में मेड़ तो 1 मीटर लगा लेती, फिर उसके बाद हम चलते हैं थोड़ा टाइम। अब हम वापस घर पे 1 मीटर लगा लिया है, चलते हैं अपने घर पे। 1 मीटर एक और रखा है। ट्रैक्टर का बम्पर पेंट कर दिया, आप लोग आउट चेक करो बम्पर की। सही है। मैं आज सुबह ही इसका पेंट कर दिया, ये वाला है स्प्रे वाला था। इसकी जाली भी ये पेंट कर दी है, जाली। और भैया आया कहाँ तो क्या कर रहा हो? तो हैं क्या कर रहा हो? तो इधर कितने पीन लाई? नहीं। अरे यार भैया यार, तुमने मुँह कली नहीं भी नहीं यार, हैं? बताओ तो कितने बिल लाई? हैं भैया? नहीं भी नहीं। क्या कह रहे हो? कल की और मानता हूँ जल्दी का भैया, तुम अब चालू हो गए हो, हैं? चालू हो गए। गोबर उठ रहा। आ गए अपने घर पे। भैया कहाँ गए अपन? बता। घर है? बताओ भैया जल्दी कहाँ गए? हैं? ट्रैक्टर पे मूंगफली इकट्ठा आ गए थे गाड़ी। तो मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लाइक करें, सब्सक्राइब।